हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल बिंदास तड़का। आज मैं आपको सीतोपलादी चूर्ण बनाना बताऊंगी। फ्रेंड, ये सीतोपलादी चूर्ण कैल्शियम से भरा हुआ और फेफड़े को मजबूत करने वाला और पुरानी से पुरानी खांसी को ठीक करने वाला होता है। तो ये मार्केट में बहुत महंगा आता है, तो इसे आप घर पे बनाएं। तो देखिए, इसके लिए मैंने ले लिया है 400 ग्राम के लगभग ताल मिश्री। फ्रेंड, ताल मिश्री वही होती है जिसमें धागे लगे होते हैं, देखिए। और 400 ग्राम के बाद मैंने ले लिया है वंशलोचन। वंशलोचन मार्केट में आसानी से मिल जाएगा किसी भी पंसारी की दुकान पे। ये मैंने 200 ग्राम ले लिया है और इन सबको मैंने बिल्कुल साफ़ कर लिया है और धूप दिखा लिया है। ये देखिए वंशलोचन का डब्बा, इसे तबासीर भी बोलते हैं। इस तरह के डब्बे में ये वंशलोचन आता है। इनमें मिलाने के लिए मैंने 50 ग्राम छोटी इलायची ले ली है और इसे भी मैंने धूप में सुखा लिया है। इसके साथ ही दालचीनी ले लिया है 25 ग्राम। इन सभी को मैंने धूप में सुखवा लिया है। फ्रेंड, दालचीनी तो वैसे ही बहुत ज़्यादा कैल्शियम से भरी होती है, जो छोटे बच्चों के फेफड़े को मजबूत करती है। और ये देखिए पीपर। फ्रेंड, ये जो इंग्रेडिएंट है वो बहुत ही सेहत से भरे हुए हैं। तो पीपर भी मैंने 50 ग्राम लिया है। तो इनके पीछे लगी हुई डंडी को इस तरह तोड़ देंगे, ये देखिए इस तरह से। फिर इन सभी को मिक्सी में पीसना है। तो मिक्सी में तो पीस नहीं पाएगा क्योंकि काफ़ी कड़े होते हैं, इसलिए मैंने सबसे पहले इमाम दस्ते में इनको कूट लिया है। धूप में डालने से ये बहुत आसानी से कुट भी जाते हैं। तो चलिए पीसना शुरू करते हैं। मैंने सभी चीज़ों को मिक्सी में पीस लिया है। वंशलोचन देखिए मैंने डाला है और इसी तरह मैं सारे मसालों को मिक्सी में अच्छे से पीस लूँगी। फ्रेंड, ये सेहत से भरपूर चूर्ण है और पूरे जाड़े तो इसे ज़रूर खाना चाहिए क्योंकि ये इम्यूनिटी सिस्टम भी बढ़ाता है, हार्ट को मजबूत करता है, फेफड़े को मजबूत करता है, कफ नहीं बनने देता है। सबको मिक्सी में पीसने के बाद मैंने छन्नी से इसको बस अच्छे से छान लिया है, देखिए। और ये देखिए मेरा बिल्कुल बन के ये तैयार हो गया है सीतोपलादी चूर्ण, जो कि आयुर्वेदिक दवा है और बहुत मार्केट में जो है कि महंगा मिलता है। तो इसको मैं 1 चम्मच सीतोपलादी चूर्ण और साथ ही 1 चम्मच शहद आप कोई सा भी ले सकते हैं, मैंने डाबर शहद लिया है। और इस तरह मैंने इसको अच्छे से मिला के प्रतिदिन ब्रश करने के बाद बच्चों को दें और ख़ुद भी खाएं। तो किसी भी तरह का कफ, बलगम, खांसी जो है नहीं होने पाएगा। तो ये मेरा रेसिपी कैसा लगा, प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स भी करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।